अस्सलामुअलैकुम जी। ये गाड़ी वाला पोर्टेबल वैक्यूम है। ठीक है, टाइप सी इसकी चार्जिंग पोर्ट है। ठीक है, और ये इसका लिखा हुआ है नेम और मॉडल वगैरह। ठीक है, चार्जिंग वाला है। गाड़ी में सफाई के लिए बेहतरीन है। जिसने गाड़ी के लिए लेना हो ये कैसा, यहाँ से ये चार्ज होगा। आगे से ये पुश करेंगे बटन, ये खुल जाएगा और आप इसको साफ़ करके अंदर से जो गंद होगा उसको निकाल सकते हैं। फिर बाहर का इम्पोर्टेड है, लाट वाला है, पाकिस्तानी नहीं।